काजल जी आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। ये न समझ कि मैं भूल गया हूँ तुझे, कि ये न समझ कि मैं भूल गया हूँ तुझे। काजल जी तेरी खुशबू मेरी सांसों में आज भी है, आज भी है। मजबूरियों ने निभाने न दी मोहब्बत। काजल जी कि मजबूरियों ने निभाने ना दी मोहब्बत, सच्चाई मेरी वफाओं में आज भी है, सच्चाई मेरी वफाओं में आज भी है।